मैगी की जो अपनी रेसिपी होती है ना, वही सबसे बेस्ट रेसिपी होती है। लेकिन कभी कभी हल्का फुल्का टेस्ट चेंज करने के लिए थोड़ा बहुत चेंजेस भी कर सकते हैं। तो जब भी मेरा मैगी के टेस्ट में कुछ चेंजेस करने का मन करता है ना, तो मैं ये रेसिपी ट्राई करता हूँ। देखो, एक पैन में बहुत थोड़ा सा तेल लिया है, लगभग 1 छोटा चम्मच, जिसमें मैंने डाल दिया है 2 छोटे चम्मच लहसुन और चिली फ्लेक्स। फिर उबले हुए मैगी नूडल्स डाल देंगे, साथ में मैगी का मसाला, और इन्हें भी मिक्स करके मैंने डाल दिया है हरी धनिया। हरी धनिया को मिक्स करके मैंने इसे निकाल लिया है। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक